मोबाइल का बंदोबस्त है तो कितना अच्छा मोबाइल है। साहब तुम बैठ जाओ, माशाल्लाह इलमी दर्स सुन लो। ए माशाल्लाह बैठ जाओ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਲਾ ਦਿਓ ਨਾ ਜੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਫਾਇਦਾ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਸਮਝੇ ਨਾ, ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇਹਨੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ, ਡਰਾਈਵਰ ਕੋਲ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜੇ ਕੱਟੇ ਨਾ। ਇੱਥੇ ਕਈਆਂ ਕੋਲ ਹੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈਗਾ ਬਾਈ, ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅੱਛਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਜਿਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਦਿਓ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਹੋਵੇਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਪਣਾ ਲਾ ਦੇ ਜਵੇਦ ਆ ਲਵਾ ਲਓ। ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਇਲਮੀ ਦਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਉਰਦੂ 'ਚ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਰਬੀ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਬਲਕਿ ਤਜਰਬਾ ਕਰਾਂਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਾਤਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਪਤਾ ਪੂਰੀ ਵਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਹੀਦ ਹੈ, ਤੋਹੀਦ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੈ, ਔਰ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੋਹੀਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹਰਦੀਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਹਰਦੀਸ ਅਸਲ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਦੌੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਇਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਆਖਰ ਤੋਂ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਵੈਸੇ ਇਬਾਰਤ ਅਰਬੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ। ਅਭੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਲਾ ਦਿਓ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਇੰਟਰਨੈਟ ਚੱਲ ਪਿਆ, ਚੱਲ ਪਿਆ, ਚੱਲ ਗਿਆ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਲਓ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ। باب ما جاء في قوله عز وجل وكلم الله موسى تكليما। امام بخاری اللہ تعالیٰ کلام کر سکتے ہیں اور ہر طرح کی کلام کر سکتے ہیں، جس وقت چاہیں بول سکتے ہیں، جب چاہیں جو ہیں وہ خاموشی اختیار کریں اور جس طرح چاہیں، بلکہ صورتحال یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمام مخلوق سے جس کے اندر جاندار بے جان انبیاء اولیاء فاسق و فاجر اور مسلمان تمام شامل ہوں گے، ان سے ایک لمحے میں گفتگو کریں گے، ہر ایک یہ سمجھے گا کہ اللہ مجھ سے گفتگو کر رہے ہیں، لیکن جو ہے وہ گفتگو تمام سے ایک لمحے میں ہوگی، یعنی اللہ کو یہ بھی اختیار ہے کہ ایک لمحے میں گفتگو کرے اور تمام مخلوق جو ہے اسے سن رہی ہو۔ یہ امام بخاری ثابت کرنے کے لیے اب حدیثوں کا ہم ترجمہ کرتے ہیں۔ جو اگلی حدیث جو ہے وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احتج آدم و موسیٰ فقال موسیٰ انت آدم الذی اخرجت ذریتک من الجنت۔ جی آدم اور موسیٰ علیہ السلام کا آپس میں مباحثہ ہو گیا، مباحثہ ہو گیا جی ہاں۔ مباحثے کی کا نقطہ کیا تھا؟ موسیٰ نے آدم علیہ السلام کے سامنے ایک شکایت پیش کر دی کہ تو آپ وہی آدم ہے، ویسے آپ وہی آدم ہیں جنہوں نے اپنی ساری اولاد کو جنت میں سے نکلوا دیا، وہ جنت میں تھے نا، درخت کا پھل کھایا اور جنت سے نکل گئے۔ تو اب آدم علیہ السلام نے انداز اور اختیار کیا، اللہ کے باپ ہے، کہتے ہیں کہ تو موسیٰ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے دو امتیاز دیے، ایک رسول بنایا اور ایک براہ راست گفتگو کی تیرے ساتھ، یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ تو
सुम्मा तलूमोनी, फिर अल्लाह ने तुम्हें ये इजाज़ भी दिया, फिर तुम मुझे इस बात पर मलामत करता है जिसका फैसला पहले हो चुका था। अल्लाह का फैसला ये था कि आदम को, चूँकि अल्लाह को तो पता है तकदीर का, कि आदम को पैदा करना है, आदम को फिर जन्नत में दाखिल करना है बगैर किसी अमल के, फिर उसके बाद जो है वो आदम ने गुनाह करना है और अल्लाह ताला ने उसके गुनाह की वजह से उसे निकाल देना है। तो ये फैसला वो है जो तकदीर का हो चुका। तो अब ये है कि मेरी पैदाइश से बहुत पहले ये फैसला हो चुका। अब जो अबू रारा है ना, उन्होंने मुख्तसर सा खुलासा ये बयान किया कि इसमें आदम अलैहिस्सलाम जो हैं वो जीत गए और मूसा अलैहिस्सलाम हार गए। यहाँ तफसील नहीं है, लेकिन दीगर अहादीस में कुछ तफसील है उसके मुतल्लिक, फिर जो है वो उलमा ने वजाहत असल में ये की है कि जब तक कोई चीज़ जो है वो हो ना जाए उस वक़्त तक उसके बारे में एहतियात भी करनी चाहिए और किसी को मलामत भी, यानी मलामत उस वक़्त होती है जबकि एक आदमी जो है वो अपने इरादे से कोई काम करे, मलामत भी हो सकती है। लेकिन जब ये बात आ जाए कि अल्लाह की तकदीर थी, मलामत की सूरत में अगर उसने कोई गुनाह किया उसको हद भी लगाई जाएगी, हत्ता कि वो अगर तौबा कर ले, कत्ल के बाद तौबा कर ले, बदकारी के बाद तौबा कर ले, लेकिन उसका कत्ल साबित हो जाए, बदकारी साबित हो जाए, उसे बकायदा संसार भी किया जाएगा, उसे कत्ल भी किया जाएगा, लेकिन अल्लाह के यहाँ जो है उसको माफ़ी मिल जाएगी। दुनिया में भी कुरान मजीद में है ना, ज़ालिका लहुम खिज़्युन फ़िद दुनिया वलहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम, ये दुनिया में रुसवाई है और आख़रत में अजीब अज़ाब है। इसके मुतल्लिक उलमा लिखते हैं कि ये उस शख्स के लिए है जो गुनाह करने के बाद तौबा ना करे और जो बदकारी के बाद उसको सज़ा मिलने से पहले तौबा कर ले, कत्ल के बाद तौबा कर ले, फिर उसको जो है वो अल्लाह की तरफ से माफ़ी मिल जाएगी, लेकिन दुनिया की सज़ा उसके लिए कफ़ारा बन जाएगी, यानी मतलब यह कि उसके गुनाहों का कफ़ारा बन जाएगी। तो इसके बड़ा अहम उसूल है कि जब एक बात हो जाए फिर उस पर पछताए नहीं। कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा लिकाइला तासहु अला मा फातकुम वला तफरहु बिमा आताकुम, अल्लाह ताला ने तकदीर इसलिए बनाई है, अपने हाथ में मामला इसलिए रखे हैं ताकि जो चीज़ तुमसे छिन जाए उस पर तुम अफसोस ना करो और जो तुम्हें मिल जाए उस पर इतरा कर तकबर ना करो। ये कुरान मजीद की आयत। चलिए अगली हदीस वो ये है कि अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि क़यामत के दिन तमाम ईमान वाले जमा किए जाएंगे। तो अब तक जब ईमान वाले जमा होंगे, अंबिया भी होंगे, तमाम अंबिया और उन पर ईमान लाने वाले सारे इकट्ठे होंगे, तो सख्ती बहुत होगी, इतनी सख्ती होगी कि लोग पसीने में डूब रहे होंगे और बेचैनी इतनी ज़्यादा होगी। दूसरी बात यह है कि इंसान का मिजाज ये है कि उसका फ़ैसला हो जाए ना, खा वो उसके खिलाफ ही हो, मुतमईन हो जाता है। ये जो होता है क्या होगा क्या नहीं होगा, ये ऐसे में तजब्जुब जो है ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। तो इसलिए वो बेचारे तजब्जुब में होंगे कि हमारा फ़ैसला हो जाए कम से कम कि हम जन्नत में जा रहे हैं कि जहन्नम में। तो कहते हैं कि हमारी कोई आदमी जो है वो हमारे रब के पास हमारा सिफारशी बन जाए और वो हमें इस मौका महल से जो इस हालत में हम हैं हमें जो है वो इससे निजात दिला दें। तो वो सबसे पहले आदम के पास आएंगे और आदम से आकर कहेंगे कि आप तो तमाम इंसानों के बाप हैं, अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथों से बनाया है। ये फजीलत बयान की है, यानी आदम वो हैं जिनका पुतला अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, आप हाथों से बनाया है और आपसे फिर फरिश्तों से सजदा करवाया। क्या मतलब, फरिश्ते भी तमाम की तमाम मखलूक जो है वो सजदा कर गई। लेकिन आपको ये बताऊं कि ये जो होता है ना कि मैं तो बड़ी इबादत की है, मैंने तो बड़ा काम किया है, मैंने दिन की बड़ी खिदमत की है, ये शैतान के जहन में ये बात थी कि मैं तो बड़ा इबादतगार हूँ, मैंने तो इतनी खिदमत की है, मैंने आसमान का कोई कोना नहीं छोड़ा जहाँ मैंने सजदा नहीं किया, मैं आदम को सजदा करूँ, मैं इसके ताबे नहीं होऊंगा। अब बताइए कि इतना फरमबरदार जो जिन्नों में से था फरिश्तों में शामिल कर दिया गया इबादत की वजह से, जब उसने सजदा नहीं किया तो अल्लाह ने रान दिया। अब वो तागूत है और उसके पीछे लगने वाले भी तमाम शैतान हैं और ये जो दुनिया के अंदर कत्लोगारत होती है, झगड़े होते हैं, नाफरमानियाँ होती हैं,
इसके पीछे नज़र नहीं आता, होता शैतान है। और उसका काम एक ही है कि फूट डालो, मियाँ बीवी के दरमियान फूट डाल दो, और यह है कि बहन भाइयों के दरमियान फूट डाल दो, हत्ता कि माँ और बेटे के दरमियान, बाप और बेटे के दरमियान फूट डाल दो। और इसीलिए जो है वो कल एक आपने हदीस का जो आखिरी टुकड़ा मैंने आपको बताया था वो ये है कि अल्लाह ताला जो है वो अगर इंसान जो है वो एक पाकीज़ा कलमा कह सके तो वो पाकीज़ा कलमा जो है ना ये उसको जहन्नम से निजात दिला देगा। और इसकी असल में तफसील जो है वो दूसरी हदीस में है। मुसनामत की हदीस है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि मैं तुम्हें किसी ऐसी बात की खबर ना दूँ जिसका ना तो नमाज मुकाबला कर सकती है, ना रोज़े मुकाबला कर सकते हैं, ना ज़कात मुकाबला कर सकती है, और ना हज मुकाबला कर सकता है। बताइए कि कितना बड़ा वो अमल होगा जिसका ना नमाज मुकाबला कर सकती है, ना रोज़े मुकाबला कर सकते हैं, और ना जो है वो उसका ज़कात मुकाबला कर सकती है, और ना जो है वो हज मुकाबला कर सकता है। तो सहाबा कहते हैं अल्लाह के रसूल कमाल है, ऐसी चीज़ें ज़रूर बताइए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि दो जो आपस में लड़ने वाले हैं ना उनके दरमियान में सुलह कराने से वो सवाब मिलता है जिसका मुकाबला जो है वो ना नमाज करती है, ना रोज़ा करता है, और ना ज़कात करती है, ना हज करता है। यानी ये इतना बड़ा काम है। और जो लोग जो है मुनाफिक बनकर लड़ाइयाँ करवाते हैं, इधर भी होते हैं उधर भी होते हैं, इधर की बात उधर पहचानी, उधर की बात उधर पहचानी ताकि लड़ाया जाए, वो जो है वो असल में शैतान के बंदे होते हैं। चलिए जी, अब सूरत हाल ये है कि एक तो फरिश्तों से सजदा करवाया जिसमें शैतान भी शामिल है, लेकिन उसने सजदे से इनकार कर दिया, इसीलिए अल्लाह ने उसको जो है वो हमेशा के लिए, उसने मोहलत मांग ली इसलिए वो ज़िंदा है, ताकि आमद जिंदा रहेगा। अच्छा, उसके बाद फिर आपको ये बताऊँ कि असल जो शरीयत के मसाइल हैं ना उनकी तालीम जो है वो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को दी है। आदम अलैहिस्सलाम को चूँकि ज़िंदगी बसर करनी थी, पहली दफ़ा दुनिया में आए थे जन्नत से निकल कर, उन्हें ज़्यादा ये बताया कि एक तो दुनिया की जो चीज़ें हैं ना उनका तारुफ करवा दिया कि ये चीज़ इस काम में इस्तेमाल हो सकती है, ये चीज़ इस काम में इस्तेमाल हो सकती है, ये चीज़ इस काम में इस्तेमाल हो सकती है। तो इसलिए उनकी एक फजीलत यह है वह अल्लामा का असमा कुल शैन, कि उनको जो है वो सारी चीज़ों के नाम बता दिए, हत्ता कि ज़ुबानें सिखा दी, ताकि उनकी औलाद जब फैल जाए तो अपनी औलाद से उनकी ज़ुबान में गुफ्तगू कर सकें। अब ये अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान को एजाज दिया है या हज़रत आदम को दिया है। हज़रत सुलेमान आपको पता है जानवरों की ज़ुबान भी जानते थे, जिन्नों की ज़ुबान भी जानते थे, और इसी तरह जो है वो आपको वाकया पता है कि चुंटियों का लश्कर जो है वो कहते हैं सुलेमान का लश्कर आ रहा है तुम्हें पाँव के नीचे कुचल देंगे, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बात सुन ली चुंटी की। तो कहना मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ये आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये काम दिया, और फिर बाद में अल्लाह ताला ने आप हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी ये काम दिया। तो वह अल्लामा का असमा कुल शैन, लेकिन ये कुरान की तफसीर नहीं है, ये असल में जो है वो ये आदम अलैहिस्सलाम को वो नबी थे, उनको जो हिदायत मिली हैं वो ज़्यादा दुनिया के अंदर, हत्ता कि खेती बाड़ी कैसे करनी है इसकी हिदायत मिली है, हालांकि ये शरीयत नहीं है। तो इसका मतलब है कि शरीयत हमें जो है वो दुनिया भी सिखाती है, हमें ये बताती है कि दुनिया क्या है। हमारे जितने भी ये दुनियावी उलूम है ना, हमारे बाद बेवकूफ़ लोग जो हैं वो नहीं जानते कि ये दुनियावी उलूम जो इनका फ़ायदा किया, ये तजर्बाती उलूम है। तजर्बाती उलूम के सिलसिले में जो है वो इस्लाम के मुखालिफ नहीं होते, हाँ जो मुखालिफ हैं फहाशी है, बेहयाई है, इसी तरह शराब जुआ ये मना है, लेकिन जो तजर्बाती उलूम है इस वक्त दुनियावी उलूम जितने भी हैं, मैनेजमेंट साइंसेज है, नज़्म व नस्क कैसे चलाओगे, कुरान मजीद से भरा हुआ है। इसी तरह जो है ख़ानदानी निज़ाम क्या है, आपस में कैसे रहना है, हुकूक़ क्या होते हैं, बाप के हुकूक़ क्या हैं, माँ के हुकूक़ क्या हैं, बेटे के हुकूक़ क्या हैं। यहाँ तक कि एक शख्स ने जो है वो अबू दरदा से पूछा कि मेरी माँ कहती है मेरी अपनी बीवी को तलाक दे दूँ, मैं क्या करूँ। तो अबू दरदा के माँ के बारे में असल में बात यह, मैं आपको मसला बता देता हूँ, माँ की खिदमत का हक जो है वो बाप से ज़्यादा है, लेकिन इताअत जो है वो इसलिए बाप की होती है कि घर का असल जो सरबराह होता है वो बाप होता है, माँ नहीं होती।
तो उन्हें कहा मैं तुम्हें एक हदीस सुना देता हूँ, अब उसके बाद तुम्हारा काम है कि तुम मानो या ना मानो। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया बाप, माँ के बारे में हदीस नहीं है, बाप जो है फरमाया कि बाप जो है वो जन्नत का बेहतरीन दरवाज़ा है, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, तो 8 दरवाज़ों में से बेहतरीन दरवाज़ा जन्नत का बाप है। अगर तू चाहता है कि तू उस दरवाज़े से दाखिल हो तो फिर बाप की इताअत कर। हत्ता कि अब्दुल्ला बिन उमर ने, जो हज़रत उमर के बेटे थे, बीवी से बहुत प्यार था, बाप ने कहा इसको तलाक दे दे। उन्होंने कहा मेरी बीवी है, मेरा कोई झगड़ा ही नहीं है। वो कहते मैं तुम्हें कहता हूँ तलाक दे दे। उन्होंने तलाक नहीं दी। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच गए और जा कहा देखिए मैं कहता हूँ इब्ने अब्दुल्ला बिन उमर को कि तलाक दे दे, वो तलाक नहीं देता। अल्लाह के रसूल ने उसे बुलाया, बुलाकर कहा अपने बाप की इताअत कर, तलाक दिलाई। यानी बाप का ये हक है, और इंसान बीवियों की खातर माँ बाप से उलझे, इससे ज़्यादा ख़तरनाक कोई चीज़ नहीं है। सबसे बदबخت वो इंसान है जो अब अपने बाप के ऊपर हमलावर हो, और उससे भी ज़्यादा खौफनाक बात यह है कि वो अपने बाप का कातिल हो, अल्लाह माफ़ करे। चलिए जी, तो उन्हें कहा कि हमारी सिफारिश करें, मैं ज़रा जल्दी इसलिए करता हूँ ताकि हमें जो है वो सुकून मिल जाए। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इस काबिल नहीं हूँ। तो उन्होंने अपना वो गुनाह ज़िक्र किया जो जन्नत में फल खा लिया था, कि मैं उसकी वजह से जुर्रत नहीं कर रहा कि अल्लाह मुझे कहेंगे तू वही है जिसने मेरी नाफरमानी की थी। अच्छा, अब उसके बाद जो अनस बिन मालिक की, ये अनस बिन मालिक की हदीस है, और वो भी अनस बिन मालिक की हदीस है। अच्छा, ये हदीस जो है ये बड़ी ही अहम हदीस है। हमारे अहले हदीस जो हैं वो इस हदीस को नहीं मानते, बुखारी की इस हदीस को हमारे अहले हदीस नहीं मानते। मैंने कल भी आपको बताया था वो क्यों नहीं मानते, अब ज़रा बातें सुनिए, बल्कि मैं वो बयान कर देता हूँ पहले, ताकि एक बात जो है, माशाल्लाह हमारे साथ हाजी इस्लाम साहब भी बैठे हैं, इल्मी ज़ौक़ भी है, और वैसे माशाल्लाह आप जो है वो आपने वो डिग्री भी है आपके पास, MBA है, चलिए खैर कोई नहीं। असल में वो इस वजह से नहीं मानते कि यहाँ असल में ज़िक्र ये है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हैं ना मेराज में, तो अल्लाह ने तमाम फरिश्ते और दुनियावी मामलात जो है ना उनकी एक इंतहा रखी हुई है, एक बेरी है, कुरान मजीद में उसका नाम है सिदरतुल मुंतहा, सूरत नजम के अंदर इसका जिक्र हुआ है। सिदरा कहते हैं बेरी को, और वो इंतहाई बेरी है, उससे आगे कोई फरिश्ता नहीं जा सकता, कोई बड़े से बड़ा आदमी नहीं जा सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज करवाया है तो जिब्राईल लेकर गए थे, और जब वो लेकर गए तो सिदरतुल मुंतहा तक तो ले गए। उसके बाद फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो अल्लाह ताला ने मजीद मौका दिया, वो ऊपर चले गए, और वहाँ चले गए जहाँ अरश के ऊपर जो है वो लिखाई होती है, कलमों की आवाज़ें आती हैं, वो फैसले लिखे जाते हैं। अल्लाह ताला हमेशा फैसले करते रहते हैं, अल्लाह के जिस तरह के हुक्मरान फैसले लिखते रहते हैं, वहाँ फैसले लिखे, उनकी कलमों की भी आवाज़ें आ रही थी, वहाँ पहुँच गए। उसके बाद कुरान मजीद में भी है, तो मैं पहले कुरान का तर्जुमा आपको सुना देता हूँ। वन नजम इज़ा हवा औज़ु बिल्लाहि मिन शैतान रजीम, वन नजम इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। इसका मफहूम तो सिर्फ इतना है कि अल्लाह के रसूल जो कुछ भी बोलते हैं ये अल्लाह की हिदायत के मुताबिक, अल्लाह की वही के मुताबिक बोलते हैं। उसके बाद जो अगले लफ्ज़ हैं वो देखिए, अल्लामहू शदीदुल कुवा, उनको तालीम देने वाला वो है जो बहुत ही ताकतवर है। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाकु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, एक जगह पर आया कि अल्लाह ताला रिज़्क देने वाला है और वह बहुत मजबूत भी है और बहुत ताकतवर भी है। तो यहाँ यह है कि अल्लामहू शदीदुल कुवा, उसको जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बहुत ताकतों के मालिक हैं उन्होंने सिखाया। क्या मतलब? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के शागिर्द नहीं है, अल्लाह के शागिर्द हैं। भाई जिब्राइल तो दरमियान में अगर आता भी है तो वास्ता बन के आता है, अपने पास से तो जिब्राइल बात ही कोई नहीं करता, तो वो अल्लाह की तरफ से बात करता है। तो इसलिए ये बात जो है, अब इसीलिए कुरान मजीद में जहाँ मरियम अलैहिस्सलाम को फूंक मारी है ना, और उसकी वजह से हमल हो गया है। कुरान मजीद में दो किराते हैं, माशाल्लाह हमदा साहब
जब दो कराते पढ़ते हैं, एक तो ये है कि जिब्राइल आया इंसानी सूरत में, तो मरियम से कहा कि ले अहबा लके गुलामन ज़किया, ताकि मैं तुम्हें बैठा दूँ। अच्छा, अब दूसरी इसके अंदर एहतमाल ये पैदा होता है कि क्या जिब्राइल किसी को बैठा दे सकते हैं। दूसरी किरात के अंदर साफ हो गया, उसके अंदर लियाहबा लके गुलामन ज़किया, ताकि अल्लाह तुझे बैठा दे। तो फरिश्ता जो फूंक मारता है ना, जो काम करता है इंसान के पेट में, जब इंसान अभी 4 महीने का पूरा होता है तो अल्लाह फरिश्ते को भेजते हैं, वो फूंक मारता है, उसकी फूंक से जान पैदा होती है इंसान के अंदर 4 महीनों के बाद। बच्चा 4 महीने से पहले हरकत नहीं करता, 4 महीने के बाद माँ के पेट में फिर हरकत करता रहता है। चलिए जी, तो अब मैं बताना ही चाहता हूँ कि कुरान मजीद क्या कहता है। अल्लामहु शदीदुल क़ुवा ज़ू मिर्रा, बहुत ज़्यादा जो ताकतों का मालिक और तेज़ तर्रार होता है उसको बोलते हैं ज़ू मिर्रा। अल्लाह ताला बहुत ताकतों के मालिक हैं और अल्लाह कोई ढीले नहीं है, अल्लाह के काम बहुत तेज़ी से होते हैं। यानी अल्लाह की सूरत यह है कि अल्लाह का हुक्म दे देते हैं, कलमा कुन से पूरी की पूरी दुनिया जो है वो तबाह हो जाए, पूरी की पूरी दुनिया जो है आबाद हो जाए। ज़ू मिर्रा फस्तवा, फस्तवा का माना यह है कि अल्लाह जो है वो कायम है अर्श पर। ये फस्तवा से मुराद अल्लाह का अर्श पर कायम होना है। अच्छा जी, ज़ू मिर्रा फस्तवा वहुवा बिल उफ़क़िल आला, हुआ ये कि जब अल्लाह ताला जो है वो वहाँ से उतरे हैं, वो आगे जिक्र आ रहा है कि अल्लाह ताला जब सामने आए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनको ऊपर ले जाया गया, वहाँ कोई फरिश्ता तो जिब्राइल भी नहीं जा सकता, आपको ऊपर ले गए, तो अल्लाह जो हैं वो जब सामने आए तो पूरा ये जो उफक कहते हैं ना, अल्लाह की शख्सियत तो बहुत बड़ी है, पूरा उफक जो है वो ढक गया। सुम्मा दना, पहले तो नज़र ये आया कि पूरा उफक जो है वो ढक गया है। सुम्मा दना फतह अल्लाह, फिर अल्लाह करीब हुए। फतह अल्लाह का माना जैसे कि आप डोल डालते हैं ना पानी में, ये दल उनसे है, डोल पानी में डालते हैं नीचे उतरता है, तो कहा कि जिस तरह डोल होता है इस तरह अल्लाह ताला नीचे उतरे। ये असल में ये बताया कि अल्लाह ताला उतरते हैं, अल्लाह अर्श पर होने के बावजूद अल्लाह की ये ताकत है, क्योंकि ये फासला और ज़माना जो है ये अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह के दरमियान में आयल नहीं है। अल्लाह अर्श पर भी होते हैं, इसके बावजूद भी पहले आसमान पर हर रात आते हैं, पहले आसमान पर अर्श पर भी होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं इसके बारे में इमाम मालिक ने बात साफ कर दी, वो कहते हैं इसका माना तो अरबी ज़ुबान है, हम समझते हैं, कैफियत हम नहीं जानते, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है, वो अर्श पर भी हों और हमारी शाहरख से करीब भी हों। कुरान मजीद में ये है कि अल्लाह शाहरख से ज़्यादा करीब है, भाई कैसे करीब है, वो तो अर्श पर है। असल में ये फासला अल्लाह के दरमियान में हायल नहीं है, तो इसलिए जब फासला हायल नहीं है तो अच्छा जी, अब सुम्मा दना फतह अल्लाह फकाना काबा काउस है दना। अब ये है कि आपको पता है कि जब किसी से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, तो इंसान जो है वो उससे फिर करीब होकर, वैसे वहाँ लफ्ज़ बगलगीर का है नहीं, वरना मैं अगर कोई कैफियत बयान करूँ तो मैं कहूँगा कि बगलगीर, अल्लाह से बगलगीर हुए हैं। लेकिन ये बात इसलिए गलत है कि इमाम मालिक ने कहा कि कैफियत आप देना, कुरान मजीद में सिर्फ इतना है कि करीब हुए नीचे उतरे। फकाना काबा काउसैन औदना, असल में उन लोगों के हाथ जो कि कमानों का बड़ा मसला था, तो सूरत हाल ये है कि जब लोगों की आपस में कोई नाराज़गी होती है ना तो सुलह करते हैं। तो अरबों का तरीक़ेकार ये है कि लड़ाई के लिए कमान इस्तेमाल होते हैं, वो कहते हैं कि एक कमान इधर का होता है इस पार्टी का और एक कमान सिपा सरारों का वो इधर का होता है, उन दोनों कमानों को आपस में मिला देते हैं कि अब ये कमान मुखालिफ नहीं है या अब ये कमान एक हो गए हैं। लेकिन चूँकि वो लकड़ी के किसी और चीज़ के होते हैं, वो आपस में इतने गड़बड़ हो नहीं सकते। लेकिन होता क्या है कि वो नीचे एक होता है उसका परतरा, वो जिसके अंदर तीर रख कर चलाते हैं, अच्छा उसको बोलते हैं काब, उसको बोलते हैं काब अरबी जबान में। तो होता यह है कि काब इकट्ठे हो जाते हैं, वो एक दूसरे के ऊपर हो जाते हैं, लेकिन कमान इकट्ठे नहीं होते। इस ये असल में अल्लाह ने लफ्ज़ बोला फकाना काबा काउसैन औ अदरा, दो कमानों का जो काब है ना वही जिसके अंदर तीर रखते हैं वो एक हो गया। बल्कि इससे भी करीब तर, मतलब जो सूरत करीब तर हो सकती है, जैसे अल्लाह ने कह दिया कि मैं तो इंसानों की शाहरख से भी ज़्यादा करीब हूँ, तो
तो इसलिए अदना के अंदर वो चीज़ आ गई, लेकिन हम कैफियत बयान नहीं करेंगे। ये हमारा सल्फ का तरीका है, अहले हदीस का तरीका है कि वो अल्लाह की कैफियत बयान नहीं करते। वो कहते हैं जैसे अल्लाह की ज़ात की लायक है, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि अल्लाह पहले आसमान पर भी उतरते हैं। और हत्ता के ऐसा भी आता है जिक्र कि एक इंसान जो है वो जब अल्लाह की तरफ जो है वो एक बरिश्ता आता है, अल्लाह दो बरिश्ता आते हैं, जब वो चलकर जाता है अल्लाह दौड़कर आते हैं। कुरान मजीद में है फज़कुरूनी अज़कुरकुम, उसकी तहरीर में ये चीज़ मौजूद है। तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ पर कादिर है। तो कुरान मजीद की मैंने आयतें आपको सुनाई हैं, तो काब फ़काना काबा कौसैन अउदना फ़ौहा इला अब्दही माउहा, अपने बंदे की तरफ वो वही की जो भी वही की। और उसके अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि ये 50 नमाज़ें फ़र्ज की, 50 नमाज़ें, उसकी तशरीह फिर मैं हदीस में इंशाल्लाह करूँगा, जो बाकायदा उलमा ने फिर उनको 50 नमाज़ें फ़र्ज हुई हैं। वो फिर आपको इल्म है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो पहले जो है वो वैसे तो वो छठे आसमान पर हैं, हज़रत मूसा, आदम सातवें आसमान पर हैं, लेकिन जब अल्लाह के रसूल जब गए हैं तो उस वक़्त हज़रत मूसा जो है वो सातवें आसमान पर चले गए। तो इसलिए कहा यह जाता है कि जब वापस उतरे तो उस वक़्त जो है वो फिर हज़रत मूसा दोबारा छठे आसमान पर आ गए, ये उनको जमा करने की सूरत बनाई गई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से चूँकि आप मशवरा करते रहे हैं, तो इसलिए सूरत यह हुई कि जब 50 नमाज़ें फ़र्ज हुई तो उसके मुतालिक ये मूसा ने कहा कि ये बहुत ज़्यादा है। मैंने तजर्बा किया है, हज़रत मूसा की जो उम्मत थी ना, उनके लिए सिर्फ दो नमाज़ें थी, सुबह और शाम की दो नमाज़ें। क्या मैंने दो नमाज़ों का तजर्बा किया है, वो तो दो भी नहीं पढ़ते, और ये 50 नमाज़ें कौन पढ़ेगा। तो अल्लाह के रसूल फिर बार बार गए, मैं मुख्तसर करता हूँ, बार बार गए, कहीं आया है 5 दफ़ा गए, कहीं आया है 10 दफ़ा गए, मकसद यह है बार बार गए और जाकर जो सिफारिश करते रहे तो अल्लाह ताला माफ़ करते रहे। पहले 40 बनी, फिर 40 से 30 बनी, 30 से फिर 20 बनी, 20 से फिर 10 बनी, और 10 के बाद फिर 5 बनी। अब मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि दोबारा जाओ, इसलिए कि मेरी उम्मत जो है उसने दो भी नहीं पढ़ी, तो आप ये 5 भी जो है वो कम करवाइए। अब अल्लाह के रसूल जो है वो कहते हैं कि नहीं, मुझे इतनी दफ़ा मैं जा चुका हूँ, मुझे शर्म आती है। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम 7वें आसमान पर थे, उनसे आकर जो है वो बार बार मशवरा हो रहा है। तो अब सूरत हाल जो है वो ये है कि जब ये बात हुई तो अल्लाह की तरफ से फिर वही उतरी, वो वही ये उतरी कि ला युबद्दलुल क़ौलु लदय्या वमा अना बिज़ल्लामिल अबीद, अब जो बात मेरी है वो बदली नहीं जाती और मैं अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं। अब ये जो आयत है ना, ये जब उतर आई तो अल्लाह के रसूल समझ गए कि अब ये बात बदली नहीं जाएगी, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि लौह महफूज में मैंने 50 लिखी हुई हैं, ये जो 5 है इनमें से हर एक का सवाब जो है वो 10 नमाजों के बराबर होगा, शुमार ये 50 होंगी। यानी आप यूँ समझ लीजिए कि जो आदमी यहाँ नमाज पढ़ता है ना, उसकी नमाज एक नहीं होती, उसकी 10 नमाजें होती हैं, लेकिन 10 से लेकर 700 तक सवाब 10 कम अज़ कम है। जैसे कुरान मजीद में आता है ना, 700 गुना तक एक दाने, एक 700 गुना तक, बल्कि इससे भी ज़्यादा। इसलिए जो लोग इबादत करने वाले हैं उनको पता है कि किस कितना सवाब मिलता है। तो मेराज की रात जो है वो नमाज दी गई है, अल्लाह ने मुलाकात करके नमाज दी है, और इसीलिए नमाज को कहा जाता है सलातो मेराजुल मोमिन। नमाज जो है ये मोमिन का मेराज है। क्या मतलब कि जो मोमिन अल्लाह के साथ नमाज पढ़ता है, अल्लाह की नमाज पढ़ता है, वो असल में अल्लाह से उसको मेराज हासिल होता है, वो अल्लाह से मुलाकात करता है। तो मैं बताना ये चाहता हूँ कि ये कुरान की आयात हैं, और हदीस में भी ये शरीक बिन अब्दुल्ला की बुखारी की हदीस है, इसके अंदर जो है वो ये बात मौजूद है कि अल्लाह ताला उतरे। यही अल्फाज हैं, मैं आपको अल्फाज ज़रा सुना देता हूँ कि उसमें यह है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सिदरतुल मुंतहा तक पहुँच गए और उसके बाद फिर आगे बढ़े, तो वदनल जब्बारो रब्बुल इज़्ज़त फ़तदल्लाह, अल्लाह जब्बार से मुराद अल्लाह है,
क्योंकि अल्लाह बड़ी कुतों वाले हैं। तो अल्लाह ताला जो है वो करीब हुए और वो इज़्ज़त वाले हैं। फतदल्ला का माना वही उतरे, जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी ना ढोल की, ये सब में समझाने के लिए सिर्फ। हत्ता काना मिन हो काबा कौसैन, यहाँ तक के इतने करीब हुए जिस तरह के दो कमानों का परतरा होता, वही काब, वही जिसमें तीर रख के चलाया जाता है, वो एक हो गया। इतना फासला, अब ये बताइए कि ये काब जो है दो कमानों का काब, ये एक हो गया। अब आप समझिए कि कमान भी एक हो गए, ऊपर से कमान मिलते हैं तो ये इकट्ठा होता है। इसका ये मफहूम है। अब बड़ी दुख की बात है कि आप हदीसों की तफसीरें उठा लें। मैंने जो है वो कल रात हाफिज अब्दुस्सलाम बुटवी की तफसीर उठाई। मौलाना अब्दुर्रहमान कलानी जो मेरे वालिदी हैं, बुज़ुर्ग हैं मेरे ससुर, उनकी मैंने तफसीर उठाई, किसी ने जो है वो सही तफसीर नहीं लिखी। हाँ जी, हाँ, ये जो ये शरीक शरीक बिन अब्दुल्ला की हदीस है मशहूर, इसको हदीस नहीं मानते। ये बुखारी की हदीस, इसको हदीस नहीं मानते और कहते हैं कि यह हदीस ही गलत है। भाई बात यह है कि बुखारी की हदीस जो है, इब्न अजर ने बहुत कोशिश की है कि हर चीज़ को जो है वो ऐसे करे, कहते हैं कि ये हदीस तो बहुत मैयारी है, इसके तो बड़े नुक्ते बयान हुए हैं, और जो नुक्ते हैं वो मैं बाद में बयान करूँगा। मैंने आपको ये बताया है कि हमारे हदीसों को जो है, मैंने इसीलिए ये दर्स शुरू किया है। इंशाल्लाह मैंने किताब तौहीद की शरह इनके सपूत की हुई है, और मैंने कहा हुआ है कि जो मैं दर्स देता हूँ ना, ये किताब तौहीद में पढ़ा रहा हूँ, इसकी जो मैं दर्स देता हूँ इसका तर्जमा पहले से मौजूद है। आपने वो तर्जमा देकर मरी वहीदुलजमा का और मरी दाऊद राज का वो तर्जमा देकर उसकी हवाशी और शरह वो लिखनी है जो मैं बयान करता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह का शुक्र है कि मैंने, चूँकि जब पढ़ाना होता है तो मैं चीज़ें देखता हूँ, दूसरी तस्वीरें देखता हूँ। इन्ना अल्लाह राज, बड़ा ही दुख है किसी एक हदीस की तफसीर, हाँ सिवाय इसके जो मेरे उस्ताद हैं ना, जो मौलाना अब्दुल्ला हाशमी हैं, जो मुल्तान में थे लेकिन सऊदी अरब चले गए, जिनका बेटा जो है वो अब्दुल वकील जो है वो वहाँ हरम में दर्स भी देता है, वो आजकल बेचारा बहुत बीमार है, उसको फारिज हुआ हुआ है। तो ये बहुत बड़े आलिम थे। इन ये हम इनके शागिर्द हैं, मैं भी और मेरे साथी अफसनाउल्ला वगैरह, हमने इनसे पढ़ा भी है और इनसे सनद भी ली है। और ये 1966 की बात है जब हमने इनसे सनद दी थी, यानी आज से 55 साल पहले। उसके बाद फिर मैंने इरादा किया था 66 के अंदर शेख इब्ने बाज़ के साथ मिलकर कि मैं मदीना यूनिवर्सिटी जैसे यूनिवर्सिटी जो है वो बनाना चाहता हूँ। मुझे शेख इब्ने बाज़ पूछने लगे कि ये तो हुकूमत है। मैंने कहा मैं अल्लाह से मांगूंगा, और अल्लाह कहते हैं कि मुझसे जब मांगो तो इत्माद से मांगो, मेरे ऊपर कोई चीज़ बारी नहीं है, मैंने अल्लाह से काम करवाना है। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि मेरी यूनिवर्सिटी तो अल्लाह ने काम करनी है। मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त जो आप यहाँ फसाद देख रहे हैं ना, ये हकीकत में अगर आज मैं मर गया होता ना, यहाँ गोलियाँ चलती, इसलिए कि एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। जब मेरे साथ ये हो रहा है तो भाइयों का आपस में क्या होता। मैं समझता हूँ कि इन जैसे नेक लोगों को अल्लाह ने तौफीक दी है, ये सब कुछ हुआ यहाँ, मेरे मोबाइल छीने गए हैं, मुझे मारा गया है बाकायदा, लेकिन इसके बावजूद देखिए अल्लाह ताला ने वो लोग भेज दिए हैं जिनके बारे में मैंने हदीस सुनाई है कि इंशाल्लाह नमाज भी इनके अमल का मुकाबला नहीं करती, रोज़ा भी नहीं, हज भी नहीं। अब आप जो है वो तौफीक मांगिए अल्लाह से कि अल्लाह इनके ज़रिए से ये सुलह करवा दे। चलिए जी, मैंने आपको ये बताया है कि इनके अंदर जो है वो, अच्छा यहाँ इब्न हजर ने जो है वो यही बात जो है वो लिखी है कि नमाजें 5 फ़र्ज हैं और लेकिन सवाब 50 नमाजों का है, इसलिए कि लोहे महफूज के अंदर 50 नमाजों का हुक्म मौजूद है। तो इसलिए आप एक नमाज जो छोड़ते हैं वो एक नहीं होती, और फिर बाजमात नमाज हो तो 27 नमाजों का सवाब, और अगर मिसवाक के साथ हो तो 70 नमाजों का सवाब। अब आप 700 को, ये हमारे तबलीगी जमात वाले जो हैं वो बहुत ज़्यादा ज़र्बे देते हैं, वो लाखों करोड़ बना देते हैं। हाँ जी सर, माशाल्लाह है तो अजीज ख़ानदानी, लेकिन तबलीगी जमात के साथ भी बड़ा काम किया है इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, बल्कि इनके जो बड़े भाई हैं वो माशाल्लाह वहाँ के इंचार्ज हैं, एक हाजी कराम साहब, अल्लाह उन्हें सेहत दे, सुने आजकल बीमार है।
माशाल्लाह, ये ख़ानदान भी अल्लाह ने चुना हुआ है। तो मैंने आपको ये बताया है कि अच्छा, अब हमारे यहाँ हदीस क्या करते हैं, इसकी तावील क्या कहते हैं, कहते हैं वो जिब्राइल थे। ये बताओ कि जिब्राइल तो अल्लाह के रसूल के पास हमेशा आते थे, और जब पहली वही उतरी है उस वक्त भी जिब्राइल आए हैं, उसके बाद जो या अय्युहल मुद्दसिर ये दूसरी सूरत है, उस वक्त आपने जिब्राइल को अपनी असल शक्ल में देखा था, उस वक्त वो छाए हुए थे और अल्लाह के रसूल उनसे डर कर भागे थे। या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअंदिर वरब्बका फकब्बिर वसियाबका फताहिर। इसीलिए कुरान उसका तर्जमा क्या है कि ए ऊपर की चादर ओढ़ने वाले, दिसार कहते हैं ऊपर की चादर को, ऊपर की चादर ओढ़ने वाले, जिसका आपको बुखार था, ऊपर की चादर ओढ़ने वाले कुम फअंदिर, खड़े होके लोगों को डरा, वरब्बका फकब्बिर अपने रब की बड़ाई बयान कर, वसियाबका फताहिर अपने कपड़े पाक कर, वर रुजा फहाजुर और पलीदियों को छोड़ दे, जितनी भी नाफरमानियाँ हैं जिनमें नाफरमानियाँ माँ बाप की, माँ बाप से मुकाबले, बहन भाइयों के साथ आपस में लड़ाइयाँ, ये तमाम की तमाम जो वो लड़ाइयाँ हैं जो शैतान इसमें बड़ा काम करता है, शैतान नज़र नहीं आता इस वक्त, जो आप ने देखा है आँखों से ये असल में पीछे शैतान है। लेकिन ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि अल्लाह ताला ने एक तो मेरी ज़िंदगी में ये मामला कर दिया, और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह अगर मेरी ज़िंदगी ना होती ना ये शायद ये बुजुर्ग ना आते, चूँकि अल्लाह ताला ने मेरे साथ इनकी मोहब्बत रखी हुई है, वरना कौन अपने ख़ानदानी इतने मामला होते इंसान उनके अंदर ही नहीं। तो अल्लाह इन्हें जदाए खैर दे। तो अब मैंने आपको सिर्फ तर्जमा कर देना है इस हदीस के अंदर, लेकिन ये शरीक बिन अब्दुल्लाह की हदीस बड़ी मशहूर है, अहल हदीस इस हदीस को नहीं मानते। तो मैं कहता हूँ कि अगर आप इस हदीस को नहीं मानते, बुखारी की हदीस है और इमाम बुखारी का भी यही मौक़िफ़ है, इमाम बुखारी भी कहते हैं कि ये असल में, इसलिए कि वहाँ कुरान मजीद के अंदर कहीं जिब्राइल का जिक्र ही नहीं है, और जिसका जिक्र रहा हो उसकी तरफ ज़मीर लौट ही नहीं सकती। फिर आगे लफज है फाउहा इला अब्दे ही माउहा, अपने बंदे की तरफ, क्या आप मोहम्मद रसूल जिब्रील के बंदे हैं, वो तो अल्लाह के बंदे हैं, ज़मीर जो है वाजे बता रही है कि ये अल्लाह ताला है, और जो भी वही कही है कि ये जिब्राइल ने नहीं बताया आपको 50 नमाज़ों का, वो अल्लाह ने खुद कहा है उनके। इसीलिए इमाम बुखारी इसके अंदर लाए हैं कि अल्लाह ताला गुफ्तगू करते हैं। अल्लाह की ज़ियारत की है, ये आप मानते हैं? वो मैं उसकी वजह अभी बयान करता हूँ, चलिए आपने अच्छा सवाल किया है, मैं वजह उसकी बयान कर देता हूँ। इसी हदीस में आएगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इंसानी हालत में नहीं थे, आप जो थे आप पर एक अजीब हालत आ रही थी, आपको जो है वो एक दफ़ा जो है वो कुछ बातें, सारी नहीं, कुछ बातें जो है वो ख्वाब में दिखाई गई हैं, आपने अल्लाह को ख्वाब में देखा है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और इससे पहले ये वाक़या हो चुका है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को ख्वाब में देखा है। अब आप बताइए कि ख्वाब इंसान देखता है ना, लेकिन इंसानी हालत में नहीं होता उस वक्त, उस वक्त जो है वो एक और हालत में होता है। अगर इंसानी हालत में हो तो वो ख्वाब के अंदर जो है बड़े कुछ काम कर सकता है, इसलिए ख्वाब की कोई हरकत मुतबर नहीं है। तो मैं बता नहीं, आप सुन लीजिए, अब आप भाई आपने जब सवाल किया, सवाल का ये जो है ना मुनाज़रा मुबासे की बात छोड़िए, आप मेरी अब बात सुनिए। असल बात यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो सारा काम किया ना, ये मौजज़ा है। मौजज़ा के अंदर इंसानी ताकत काम नहीं करती, मौजज़ा के अंदर अल्लाह ताला ऐसी कुव्वत दे देते हैं कि वो इंसान जो है वो इंसानी ताकत से ऊपर जाकर, जैसे कि ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा करते हैं, परिंदा बनाते हैं, मिट्टी का फूंक मारते हैं, वो परिंदा बनकर उड़ जाता है, और इसी तरह जो है ये तमाम के तमाम काम हर जगह क्या लफ्ज़ है, बिइज़्निल्लाह, ताकत अल्लाह की है, वो मेरी नहीं है। क्या मतलब है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इंसानी हालत में हो तो मैं आपको बता देता हूँ, आप ज़रा ऊपर जाइए ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है, इंसान ज़िंदा ही नहीं रह सकता। अल्लाह के रसूल जो हैं वो आसमान तक कैसे गए हैं, दूसरे आसमान पर कैसे गए हैं, तीसरे पर कैसे गए हैं? अब अगर ये सारे काम जो है वो मौजज़ा है, तो मौजज़ा की सूरत में जैसे ख्वाब में देख सकते हैं, तो क्या अल्लाह से मुलाकात नहीं हो सकती? मैं आपको अभी फ़िलहाल मुलाकात कर बता रहा हूँ, अभी मैंने आपको ये मसला नहीं शुरू किया देखा कि नहीं देखा, लेकिन वो भी एक बात है, उलमा ने इसी से निकाला है, और इसी से उलमा ने यह निकाला है कि जब अल्लाह से मुलाकात हुई है तो ये कब जो है ना अबू हुरैरा के शागिर्द कब अहबार, वो कहते हैं कि वो पहले यहूदी थे ना, वो कहते हैं कि हमारे नबी को जो शर्फ़ मिला है वो दो दफ़ा गुफ्तगू का मिला है,
और नबी अकरम सल्लम को जो शरफ मिला है वो यह है कि उन्होंने अल्लाह को दो दफ़ा देखा है। ये काबा अहबार की जो है वो तस्वीर है, मैंने आपको इसलिए बता दी, लेकिन ये कुरान के इसलिए मुताबिक है कि फ़ौहा इला जिब्रील का जिक्र कहाँ है कुरान में, आप बताइए कि जिब्रील को आप यहाँ ले आएंगे कि जिब्रील ने अपने बंदे की तरफ वही की। कुरान पाक का सियाक का अंदाज है कि नहीं, ये अंदाज गलत है, नहीं आपने, मैं आपको बताऊं गलत है, मैंने आपको कुरान की आयतें पढ़ी हैं, मुझे बताइए कहाँ जिब्रील का जिक्र है इससे पहले, ज़मीर तो किसी के जिक्र के बगैर आती नहीं है, कहाँ जिक्र है जी, मुझे बताइए कहाँ जिक्र है जिब्रील का, जब नहीं जिक्र तो फिर अल्लाह की तरफ, जब ज़मीर अल्लाह की तरफ लौट रही है फ़ौ हा इला अब दे ही मा हुआ और सारे मानते हैं कि ये अल्लाह की तरफ लौटती है तो बाकी ज़मीरें भी अल्लाह की तरफ है, ये कोई बात है कि बाकी ज़मीरें, ये ज़मीर तो अल्लाह की तरफ लौट रही हो और बाकी जिब्रील की तरफ, और जिब्रील वहाँ मौजूद ही नहीं है, जब अल्लाह से मुलाकात हुई है जिब्रील वहाँ मौजूद नहीं है, जिब्रील तो सिदरतुन्नतहा से आगे नहीं जा सकते और ये नबी अकरम सल्लम सिदरतुन्नतहा से आगे गए हैं जहाँ तक के कलमों की आवाज़ें सुनी हैं। चलिए अब तजमा पढ़ लें, उसे आपने सवाल कर दिया तो अच्छी बात हो गई है। हाँ जी इस्लाम साहब माशाल्लाह चूँकि यहाँ बैठे हुए हैं, मेरा बड़ा शौक था कि ये भी शरीक हों। देखिए अब तजमा मैं आपको करता हूँ, तजमा ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो जब लेकर गए हैं तो ये काबा की मस्जिद से लेकर गए हैं, वैसे इसकी भी थोड़ी सी वजाहत है, असल में आप सो रहे थे उम्मे हानी, ये आपकी, क्योंकि आप उम्मे हानी अबू तालिब की बेटी हैं ना, आप अबू तालिब के घर पले हैं, तो उम्मे हानी जो है ये आपसे उम्र में काफ़ी बड़ी थी, तो उम्मे हानी जो है ज़ाहिर है जब किसी घर में इंसान पलता है तो बड़ी बाजी जिसे कहते हैं, तो बड़ा प्यार था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उम्मे हानी के घर जाकर जो है वो सोया करते थे, तो वहाँ सो रहे थे, वहाँ से असल में फरिश्तों ने उठाया है, लेकिन यहाँ जिक्र नहीं है, मैंने इसलिए बता दिया कि वो भी हदीसें मौजूद हैं कि उम्मे हानी के घर थे, वहाँ से फिर ये यहाँ लेकर आए हैं, और जब यहाँ लेकर आए हैं तो फिर लेकिन ये वाक़या जो पहला ये वो नहीं है, वो बाद की बात है जब मेराज हुआ है, ये वाक़या और है, ये वाक़या ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरिश्ते आए और तीन फरिश्ते थे, और ये उससे पहले है जबकि अभी आप नबी नहीं बने थे, ये जिक्र उसका हो रहा है, कबला अंजूहा आप पर वही नहीं उतरती थी, उससे पहले का वाक्य है, और मैं वैसे आपको बता देता हूँ वो यहाँ जिक्र नहीं है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दो दफ़ा जो है वो सीना चीरा गया है, और एक बचपन में जबकि आप उम्मे हलीमा के बच्चों के साथ खेल रहे थे, तो उसको जिब्राइल आए हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो ले गए और उन्होंने देखा कि उनको ये लब्बा कहते हैं इसको, ये जो होता है ना निशान जहाँ ऊँट को मारते हैं छुरी, लब्बा से लेकर यहाँ तक ये चीर कर जो है आपका दिल बाहर निकाला गया है, उस दिल के अंदर से जो है वो कीना और वो जो खबास्तें होती हैं वो निकाल कर साफ कर दिया, तो ये एक वाक़या तो हुआ है उस वक़्त। उसके बाद जब आपको नबूवत मिलने से पहले दोबारा फिर आपको जो है वो ये वाक़या आपसे पेश आया है कि आपका जो है वो इसी तरह सीना चीरा गया है, ये दो वाक़यात, और तीसरा वाक़या जो है वो ये है कि जो मेराज से पहले बाकायदा सीना चीरा गया है उसका यहाँ इस हदीस में जिक्र है, पहले की तरफ सिर्फ इशारा ही है, वो ये है कि आपको वही होने से पहले जो है कुछ फरिश्ते आए और आप सो रहे थे मस्जिद हराम में, तो उस वक्त जब आप सो रहे थे मस्जिद हराम में तो आपके एक तरफ हमजा सो रहे थे आपके चचा और एक तरफ आपके जो भतीजे थे ना हज़रत अली के भाई जाफर तैयार एक तरफ वो थे, तो असल में आप उनके दरमियान में सो रहे थे, तो फरिश्ते आपस में बात करते हैं कि एक कहता है कि कौन है जिसको हमने लेके जाना है, तो दूसरा कहता है कि दरमियान वाला है और ये सबसे बेहतर है। अच्छा तो फिर कहते हैं आपस में कि फिर ले लो, किसको ले लो, मतलब उठा के ले जाओ, तो अब शेख में अब्दुल्ला कहते हैं कि उस वक्त सिर्फ ये वाक्य हुआ है मेराज वाला, चूँकि ये वही से पहले का वाक्य है ना, मेराज तो वही के बाद हुआ है, तो इसलिए इसका सिर्फ इशारा किया इख्तसार से कि ये वाक्य भी हुआ है,
अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वाक़या ख्वाब में देखा, इसलिए बाद लोगों ने यह मुग़ालता पैदा करने की कोशिश की है कि यह मेराज ख्वाब में हुआ है। यह बिल्कुल गलत है, ख्वाब में नहीं हुआ, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनकी वजह से मुग़ालता पैदा हुआ है। ये असल में ख्वाब मेराज तो हुआ है बाकायदा आपका जिस्म और रूह समेत, लेकिन ये वाक़या जो है ना ये ख्वाब का है, उस वक्त मेराज नहीं हुआ। चलिए, वैसे बाद हदीसों में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो मेराज ख्वाब में भी किया है। मेरा ख्याल ये है कि इन चीज़ों को दोहराने की ज़रूरत नहीं, इसकी तशरीह की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ तमहीद थी ताकि फरिश्ते जो है तैयार हो जाएँ। इसलिए शरीक ये जो हज़रत अनस की रवायत है ना, इसके अंदर फिर आगे ये है कि इस रात तो इतने काम हुआ है, तो फिर उसके बाद में फिर किसी वक्त आए हैं, बाद कहते हैं कि 7 साल बाद आए हैं, बाद कहते हैं 13 साल बाद आए हैं। वो 13 साल इसलिए मनाते हैं कि नबूवत से पहले 6 साल, 7 साल जो बनाते हैं वो कहते हैं नबूवत के बाद 7 साल, ये सारी बातें हैं। बाद 13 साल का मफहूम ये करते हैं कि असल में ये मेराज जो है वो ये 10 हिजरी में नहीं हुआ, ये 13वीं हिजरी में हुआ है, यानी आपकी हिजरत से पहले। लेकिन ये इन चीज़ों की कोई अहमियत नहीं, हुआ है मेराज, तारीख कौन सी है इसकी कोई अहमियत नहीं। इसीलिए मेराज की रात जो है इसका कोई सबूत ही नहीं है, लोग खाम खा मेरा जो है मेराज की रात में आते हैं, 27 का भी कोई सबूत नहीं है। चलिए जी, अब उसके बाद क्या है कि उसके बाद अगली तजमा ये है कि उसके बाद फिर आए हैं, और अब ये इस वक्त आए हैं जब आपको नबूवत मिल चुकी थी। तो उसके अंदर लफज है कि नबियों का दिल जो होता है ना वो जागरा होता है, आंखें सो रही होती हैं। अच्छा, अब इसी तरह अंबिया जो है उनकी कैफियत होती है। अब उसके बाद बाकी अंबिया का भी जिक्र करके कहते हैं कि यहाँ तक कि फिर उन्होंने आपको उठा लिया, उसको जो है वो उठाकर जो है वो जमजम के करीब ले गए। अब ये मोहम्मद सल्लम की बात हो रही है, जब वहाँ ले गए तो फतवल्लाहु मिन्हुम जिब्राइल, फिर उसके बाद जिम्मेदारी सारा काम फिर यानी जिम्मेदार बन गया, वली कहते हैं जिम्मेदार को, जिब्राइल जिम्मेदार बन गए। तो उन्होंने फिर क्या काम किया है कि फतवल्लाहु फशक्का जिब्राइल मा बैना नारे ही इला लब्बती ही, उन्होंने यहाँ से लेकर ये जो घड़ा होता है ना यहाँ तक चीर दिया। ये मेराज वाली रात की बात है, यानी मेराज से पहले का ये वाक्य है। साथ ही सुम्मा ओतिया बेतस्तिन मिन जहाबिन फी है तौरुन मिन जहाबिन, फिर वो एक थाली लेकर आए जो थाली भी सोने की थी, लेकिन उसके अंदर जो है वो एक छोटी सी कुटिया थी। तौर ये नूर नहीं है, बाद लोग उसको नूर पढ़ते हैं, ये नूर नहीं, ये तौर है। तौर कहते हैं छोटी सी कुटिया को, थाली के अंदर जैसे अब आप देखिए ना प्याली आप रख लेते हैं प्लेट में चाय पीते वक्त, थाली के अंदर छोटी सी जो है वो जो थी तौर, यहाँ तौर का लफ्ज़ है, तौर के माने होते हैं कुटिया, छोटी सी कुटिया थी उसमें। तो उसके अंदर जो है वो क्या भरा हुआ था, उसके अंदर वो सारी जो पाकियाँ जो बरकतें हैं वो उसके अंदर मौजूद थी। मैं ज़रा ये दे दूँ, मेरा गला फिर ज़्यादा खुश्क हो जाता है। कहा कि उसमें ईमान और दनाई भरी हुई थी, ईमान और हिकमा। अब वहाँ से लेकर उस कुटिया से लेकर आपका सीना भी भर दिया, व लगा दीदहू मुझे लगा दीद का लफ्ज़ बड़ा प्यारा है, क्योंकि मेरी यही तकलीफ है। लगा दीद कहते हैं यहाँ रगें होती हैं, मेरी वो रगे बंद है 3 साल से, इसलिए जब मैं बोलता हूँ तो इतनी खुश्की हो जाती है, मैं फिर ये लेता हूँ तो वक्ती तौर पर तर हो जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद फिर मैं हमेशा अपने पास रखता हूँ ये चीज़। अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो यही सुरता है मेरे साथ बनी। आगे इमाम बुखारी ने यानी ख़ुद तशरीह कर दी है, यानी उरूका हल्के ही, हलक की जो रगें होती हैं ना ये वो मुराद है लगा दीद का लफ्ज़ जो है। फिर आपने उनको बंद कर दिया, यानी सीना दिल धोकर साफ़ करके तमाम वहाँ
ईमान और हिकमत भरकर जो है बंद कर दिया। अब ये बताइए कि ये काम जो है सारे क्या हो रहे हैं, ये आपकी इंसानी हालत है, इंसानी हालत में ज़रा चीरो, जिंदा रहेगा कोई आदमी? ये सब मौजदे हैं जी हाँ, इसलिए जी हाँ। चलिए जी अब आगे चलिए, नहीं अब तो माशाल्लाह तारुल कादरी को तो बड़ा कुछ होता है जी हाँ। अब आगे पढ़िए जी, सुम्मा फिर वो दुनिया के ये जो पहला आसमान है इसको आसमान दुनिया कहते हैं, ये वहाँ ले गए। जब वहाँ ले गए तो उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, फिर आसमान वालों को जिब्राइल ने आवाज़ दी, तो कहते हैं कौन है? क्या मैं जिब्राइल हूँ, तुम्हारे साथ कौन है? मेरे साथ मोहम्मद हैं। तो क्या कहते हैं उनको बुलाया गया है? कहा उनको बुलाया गया है। अच्छा जी, फिर वो आसमान वाले जो बड़े खुश होते हैं कहते हैं मरहबा, मरहबा का माना होता है कि एक तुम वसी जगह आए हो, यानी मरहबा का माना है मेरा सीना भी खुला है, मेरा घर भी तेरे लिए खुला है। रहब कहते हैं ये चबूतरों को, ये रिहाब हरम है ना, बाहर की जो खुली जगह उसको रिहाब कहते हैं, जो खुली और वसी जगह होती है। तो माना ये होता है कि मरहबा देखो तुम बहुत खुली जगह आए हो, यहाँ कोई तुम्हारे लिए तंगी नहीं है। और उसके बाद फिर लफ्ज़ होता है कि आहलन, कि तुम ये ना समझना किसी गैर में हो, तुम अपने घर वालों में हो, क्योंकि इंसान अपने घर वालों से मानूस होता है। तो ये कलमा आदमों के यहाँ बड़ी अहमियत रखता है। तो उन्हें कहा, आसमान वाले कहने लगे ये कलमे। फिर उसके बाद जो है वो आसमान वाले बहुत ही खुश हुए, ये फरिश्ते हैं पहले आसमान के। अच्छा अब देखें अल्लाह ने क्या बताया है, कहा कि आसमान के फरिश्तों को जो है जो अल्लाह का इरादा होता है उसका पता नहीं होता, अगर उन्हें पता होता तो क्या पूछते क्यों? यानी बताया कि फरिश्तों को भी गायब नहीं है। चलिए जी अब आगे जो है, जो ज़मीन में हो रहा है फरिश्तों को उसका कोई इल्म नहीं होता। अब ये सारा नियत करते हैं तो फिर से सवाब लगाते हैं, वो कह सकते हैं? आप छोड़िए बात लंबी, दूसरी तरफ चली जाएगी, मैं इसका तर्जमा कर लेते हैं, हदीस बड़ी लंबी है, मैं चाहता हूँ हाजी साहब की मौजूदगी में ये सारा तर्जमा हो जाए। अच्छा जी उसके बाद हो गया कि आप फिर आपने वहाँ आदम को पाया, तो जिब्राइल ने तारुफ पढ़ाया आपको आदम का, ये मतलब शक्ल नहीं थी पता थी, तो कहा कि ये आपके वालिद हैं। तो आपने फिर उन्हें कहा कि इनको सलाम करो वालिद को, तो यह सबसे पहले अपने बाप से मिले हैं, देखिए तो बाप का रिश्ता सबसे करीबी होता है। तो वरदा अलैहि आदम, तो आदम ने वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, आदम ने जवाब दिया। तो फिर आदम को जब पता लगा ये मेरे बेटे हैं तो कहते हैं कि तेरे लिए यानी मरहबन, वही लफ्ज़ जो अरबों का है, मरहबन व आहलन या बुनैया, मेरे प्यारे बेटे तू अपनों में आया है, तू कहीं गैर जगह नहीं आया और तेरे लिए ये जगह बहुत फराख है। और फिर कहते हैं नेमल इब्नो, तू तो बहुत ही अच्छा बेटा है, कि तू तो बहुत ही अच्छा बेटा है। फैज़ा हुआ फिर समाए दुनिया। अच्छा अब एक और चीज़ यहाँ आ गई है, वो ये है कि वहाँ क्या देखते हैं कि वहाँ दो नहरें जो हैं वो जारी हो रही है दुनियावी आसमान पर। तो आपने पूछा कि ये दो नहरें क्या हैं, तो जवाब क्या दिया नहीं दो नहरें जो है ना, आपने पूछा कि वो दो नहरें कौन सी हैं, तो कहा कि इनमें से एक नील है और एक फुरात है। इनका असल जो है ये पहले आसमान पर है। असल में ये कुरान मजीद की आयत की तफसीर हो रही है, असल में ये जो पानी है ना इसका असल सारा आसमान पर है। फिर समाए रिज़्क़ुकुम वमा तूअदून, इसी तरह अल्लाह जो कुछ भी उतारते हैं आसमान से उतारते हैं। इंसान का रिज़्क़ जो है वो असल में आसमान से, पानी ना अगर उतरे तो ज़मीन में कोई चीज़ ही नहीं हो सकती, पानी आसमान से आता है और इनका पानी जो है पहले आसमान पर होता है। ये जो दुनिया में आप पानी देखते हैं ना, ये हकीकत में आप यूँ समझिए कि ये बारिश हुई है तो इससे नील और फुरात बन गए हैं, लेकिन ये पानी कहाँ से आया है? ये पहले आसमान से आया है। इसलिए ये अब लोग समझ नहीं सकते, कहते ये भी गलत है, वो तो ज़मीन पर हैं। भाई इसीलिए इब्ने हजर ने बहुत मेहनत की है, मैं अल्लाह ताला से जज़ाए खैर दे, जगह जगह उसने जो है वो जहाँ कहीं को लोगों का इख्तलाफ है उसने उसको तत्बीक दी है, क्योंकि चीफ जस्टिस था। मगर अल्लाह की कुदरत, ये चीफ जस्टिस
जो दुनिया के अंदर से शोहरत पाई है, कहते हैं उसकी पूरी ज़िंदगी को अगर आप देखें तो उसकी पूरी ज़िंदगी में हर रोज़ 14 सफ़े उसके बनते हैं दिखने के, मगर इसका बेटा जो था वो नाफरमान था। कहते हैं उसकी ज़िंदगी में एक ही ऐप था, इसका बेटा नाफरमान था बस। और यह है कि नाफरमान होने के बावजूद वो अपने बेटे से नफरत नहीं करते थे, ये उनका ऐप बयान किया गया है। चलिए जी आगे चलते हैं। फिर आगे इनका उनसुर जो है, इनका असल जो है, उनसुर कहते हैं ना अनासिर, उनसुर जो है वो वहाँ है, मतलब वहाँ से बारी बरस कर ये नहरें तैयार हुई हैं। उसके बाद फिर आप जो है वो आगे चलते रहे, एक और नहर आ गई, तो उस नहर के ऊपर जो है वो एक महल था जो मोती और जमुर्रद से तैयार किया हुआ था, मोती और जमुर्रद से, ज़बरदस्त कहते हैं जमुर्रद को। तो आपने जब उसमें हाथ मारा तो उसके अंदर पूरी की पूरी जो थी कस्तूरी थी, और कस्तूरी जो है वो जो बड़ी तेज़ खुशबू देती है, आम तौर पर कस्तूरी के अंदर खुशबू जब जो है ज़्यादा तेज़ नहीं होती, खुशबू धीमी धीमी खुशबू होती है, लेकिन ये जो लफ्ज़ है ना अजफर, अजफर का माना होता है तेज़ खुशबू वाली, ये हदीस के अल्फाज हैं। चलिए जी मिस्कुन अजफर, तो अब कहते आप पूछते हैं कि जिब्रील से ये क्या है, कहते हैं कि ये कौसर है, ये कौसर है, और जो कौसर है ये अल्लाह तेरे रब ने तेरे लिए छुपाया हुआ है। असल बात क्या है कि कौसर है तो अर्श के नीचे से निकलने वाला, लेकिन इसका जो कौसर का जो पानी है ना वो पहले आसमान तक जो है वो आता है, और उमूमन अल्लाह ताला जो है वो अपने नेक बंदों को जो वहाँ बस रहे हैं कौसर का पानी मुहैया करते रहते हैं, और वो सातों आसमानों पर जो नेक लोग मौजूद हैं उनको जो है वो कौसर का पानी मुहैया होता है, इसलिए पहले आसमान पर जो है वो छुपाई हुई है, नज़र नहीं आती लेकिन आपको दिखा दी गई। फिर आप दूसरे आसमान की तरफ गए हैं तो उसी तरह बात हुई जैसे पहले आसमान पर हुई थी। तो उसके बाद जो है वो जब आप गए हैं तो फिर आपको चौथे आसमान पर ले गए, तफसील नहीं है, वो उसी तरह की बातें हुई। फिर आपको जो है वो पाँचवें आसमान पर ले गए, फिर उसी तरह की बातें हुई। फिर आपको छठे आसमान पर ले गए, फिर इसी तरह की बातें हुई, और उसके बाद फिर आपको सातवें आसमान पर ले गए, तो सातवें आसमान पर जब गए हैं तो इसी तरह की बातें हुई। सारे आसमानों पर जो है वो अंबिया से मुलाकातें हुई हैं, एक एक आसमान पर, लेकिन उनकी तफसील जो है वो दूसरी हदीसों में मौजूद है। पहले आसमान पर आदम से बात हुई, दूसरे आसमान पर इदरीस से मुलाकात हुई, तीसरे आसमान पर जो है वो गालिबन दाऊद से मुलाकात हुई, फिर चौथे आसमान पर ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। ये इसकी तफसील है, मैं इस तफसील में नहीं जाना चाहता। बात तो सातों आसमानों पर, हत्ता कि जो आखिरी आसमान है वहाँ इब्राहिम थे, और जो छठा आसमान है वहाँ मूसा थे, लेकिन जब मूसा से मिले हैं ना जब जाते हुए, तो मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो फिर सातवें आसमान पर चले गए थे, उनको साथ ले गए थे, क्योंकि उनको ये शर्फ हासिल था कि वो अल्लाह से गुफ्तगू कर चुके थे, तो इसलिए वो लफ्ज़ मौजूद है कि उनके इस शर्फ की वजह से वो सातवें आसमान पर गए हैं। चलिए जी उसके बाद फिर ये है कि ये जिक्र करते हैं कि दूसरे आसमान पर इदरीस हैं, और यहाँ इन्होंने लिखा है कि चौथे आसमान पर हारून हैं, और पाँचवें आसमान पर जो है वो इस हदीस में नाम भी लिया, और छठे आसमान पर इब्राहिम है, और सातवें आसमान पर मूसा है। मैंने उसकी आपको वजाहत कर दी है, लेकिन लफ्ज़ है कि सातवें आसमान पर मूसा क्यों है, इसलिए कि अल्लाह ताला उनको अपने साथ गुफ्तगू का शर्फ दे चुके हैं। चलो फ़काला मूसा, तो मूसा क्या कहते हैं, अल्लाह से कहते हैं अल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम में कोई थोड़ी सी हिस थी क्योंकि फिरौन के घर में पड़े थे, बादशाहों के घर में, कहते हैं अल्लाह मेरा तो गुमान यह था कि सबसे आला मर्तबा मेरा है, इनको मुझसे भी ज़्यादा मर्तबा मिल रहा है। तो ये लफ्ज़ यहाँ हदीस में मौजूद है, कहते हैं कि ऐ मेरे रब मेरा गुमान ये था कि मुझ पर कोई बड़ा नहीं होगा, मुझसे ज़्यादा मर्तबे वाला कोई नहीं होगा, लेकिन यहाँ बात नहीं की। फिर आप जो हैं वो इससे भी आगे चले गए, अब सातवें आसमान से भी आगे चले गए, देखिए यहाँ ये वजाहत आ गई है कहाँ तक पहुँचे हैं, वो अल्लाह ही जानता है कहाँ तक पहुँचे हैं, यहाँ तक के सातवें आसमान से ऊपर
जाके सिदरतुल मुंतहा जो आखिरी हद है, फरिश्ते सातवें आसमान पर भी जाते हैं, लेकिन सिदरतुल मुंतहा से आगे नहीं फरिश्ते जा सकते, जो जाएगा वो जल जाएगा। जी अब क्या हुआ है कि अब आगे फिर वही अल्फाज हैं, दलाल जब्बारो रब्बुल इज्जत, जब्बार से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन है। यहाँ चूँकि कुरान मजीद में लफ्ज़ है ज़ुल्कुवा, तो जब अल्लाह का जिक्र होता है ना कुव्वत के साथ, तो फिर जब्बार का माना होता है बहुत कुव्वतों वाला, तो इसलिए लफ्ज़ जब्बार बोला है। कुरान मजीद में लफ्ज़ जब्बार नहीं है, वहाँ यह है कि अल्लमहू शदीदुल क़ुव्वा ज़ू मिर्रा फस्तवा, लेकिन यह उसी का मफहूम हदीस में है जब्बार। तो जब्बार करीब हुए कौन, रब्बुल इज़्ज़ा जो इज़्ज़त के रब हैं वो करीब हुए हैं, फतदल्ला वो उतरे हैं, लेकिन इसकी कैफियत हम नहीं पेश कर सकते, वहाँ भी है लेकिन ये मर्तबा जो है वो अल्लाह देते हैं। अल्लाह जो पहले आसमान पर आते हैं क्यों आते हैं, सिर्फ इसलिए कि बंदे को एहसास हो कि मैं ज़्यादा करीब हो गया हूँ। लेकिन अल्लाह वही बात है, सलफ का यकीदा है कि अल्लाह की कैफियत हम जानते नहीं हैं, जैसे अल्लाह की ज़ात के लाए। हत्ता काना मिन हो काबा काउस है इन्हें अवदना, यहाँ तक कि वही जो मैं आपको तफसीर बता चुका हूँ कुरान मजीद में, काबा काउस है इन्हें दो कमान आपस में मिलते हैं और उनका जो परतरा होता है वो एक होता है, ये आपस में मोहब्बत की मिसाल है सुलह की, क्योंकि जो लड़ाई के बाद जो सुलह होती है ना उसके अंदर कहते हैं कि ज़्यादा मोहब्बत होती है। चलिए जी जी अल्लाह डाल दे जी जी। अब अल्लाह ने 50 नमाजें जो हैं वो फ़र्ज़ कर दी, ये हदीस में ये अल्फाज हैं। आप फिर उतरे हैं, जब वहाँ से उतरे हैं ना तो मूसा अलैहि सलाम के पास जब पहुँचे हैं तो मूसा अलैहि सलाम ने रोक दिया, अब वो सातवें आसमान पर है ना, आप आगे सातवें आसमान पर ही उतर रहे हैं बार बार, तो कहते हैं मोहम्मद अल्लाह ने क्या तुम्हें ख़ास तौर पर अल्लाह से क्या बात तय पाई है, ये नमाज अल्लाह से मुआहदा है, अल्लाह से क्या मुआहदा तय पाया है, तो कहते हैं कि अल्लाह ने मेरे साथ ये मैंने ये मुआहदा किया है कि मेरी उम्मत जो है वो 50 नमाजें पढ़ेगी। कहा ना, कहा कि इन्ना उम्मत का ला तस्तती हो जाए, तेरी उम्मत ये ताकत नहीं रखती, तो फ़र्ज है अल्लाह के पास दोबारा जाइए, तो और अल्लाह से कहिए कि तख़फ़ीफ़ कर दें, यानी मतलब यह है कि नमाजों में भी तख़फ़ीफ़ कर दे और ख़ास तौर पर वअन्हुम तेरी उम्मत से भी तख़फ़ीफ़ कर दे। तो अल्लाह के रसूल जो है वो जिब्राइल को देखते हैं, गोया से उनसे राय मांग रहे हैं कि आपकी क्या राय है, उन्होंने कहा कि ठीक कह रहे हैं आप जाइए, तो फिर चले गए, अब जिब्राइल साथ नहीं जा सकते वहाँ, चलिए फ़ाला भी ही इरा जब्बार, दोबारा फिर अल्लाह की तरफ गए। अच्छा बहुवा मकाना हूँ, उसी जगह गए हैं जहाँ पहले अल्लाह से मुलाकात हुई थी। अच्छा बाद गलत तर्जमा करने वाले कहते हैं ये अल्लाह की जगह गए हैं, ये बरेली ये तर्जमा करते हैं कि अल्लाह की जगह, यहाँ बहुवा मकाना हूँ से मुराद ये है कि अल्लाह की जगह पर चले गए, अरश पर चले गए, बिल्कुल गलत है ये बरेली, उनका तजमा उठा के देखिए तो वहा मकाना हो, इसलिए इब्ने अजर ने इसकी तरदीद की है, वो कहते हैं कि ये बहुआ मकाना हो ये अल्लाह का जगह नहीं है, बल्कि वो जगह है जहाँ पहले अल्लाह से मुलाकात हुई थी और अल्लाह ने 50 नमाजें जो है वो फ़र्ज़ की थी। अच्छा फिर खैर यही बात है कि दुआ कहा अल्लाह मेरी उम्र इसकी ताकत थी कम कर दो, तो अल्लाह ने 10 नमाजें कम कर दी, फिर वापस आए 40 नमाजें लेकर, फिर मूसा अलैहि सलाम ने रोक दिया, तो मूसा अलैहिस्सलाम बार बार उन्हें लौटाते रहे जी, जो रद्द दो हूँ मूसा, यहाँ तक कि वो 50 की 5 रह गए। अच्छा फिर मूसा ने रोक दिया 5 पर भी और कहते हैं कि ए मोहम्मद मैंने रावत तो का माना होता है किसी की हर तरीके से जो है वो कोशिश करना, ये वही बात है जो जुलेखा ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को फिसलाने की कोशिश की थी ना, वहाँ भी लफ्ज़ है वरावत थुल्लती हुआ फी बैती ब्यातहा, उस शख्स से ताल्लुक़ जोड़ने की जुलेखा ने बार बार कोशिश की जो उसके घर में रहता था। रावदा का लफ्ज़ होता है वो इन कोशिशों के लिए इस्तेमाल होता है। तो
वो कहते हैं कि मैंने बनी साहब के लिए बड़ी कोशिशें की हैं कि वो किसी तरह जो है वो दो नमाजें पढ़ लें, वो दो नमाजें भी नहीं पढ़ने के लिए तैयार हुए। अच्छा, इससे कम तर यानी यहाँ मुराद दो नमाजें हैं, तो आप अल्लाह से कहेंगे अल्लाह इसको भी कम कर दे। तो अल्लाह, आपने फिर जिब्राईल से पूछा ताकि उनसे मशवरा मांगे, तो जिब्राईल ने तो इसको बुरा नहीं जाना कि अल्लाह के पास दोबारा चले जाओ, इसलिए कि अल्लाह से तो इंसान कभी मायूस नहीं होता। तो अल्लाह के रसूल ने जो है वो फिर जो है वो दुआ करनी शुरू कर दी। क्या दुआ की? ऐ रब, मेरी उम्मत बड़ी कमज़ोर है, इनके जिस्म भी कमज़ोर हैं, इनके दिल भी कमज़ोर हैं, इनके कान भी कमज़ोर हैं, इनके बदन भी कमज़ोर हैं, इनसे तख़लीफ़ कर दें। अब अल्लाह क्या कहते हैं? अल्लाह कहते हैं कि जब्बार, फ़काल अल जब्बार, और जब्बार कहते हैं ऐ मोहम्मद लब्बैक व सादिक। आपने फरमाया, जब अल्लाह ने कहा ना ऐ मोहम्मद, आपने कहा लब्बैक, लब्बैक का मतलब बार बार मैं हाज़िर होता हूँ, और सादिक का माना ये होता है कि मैं बार बार ये सादत हासिल करता हूँ तेरे हुक्म की। जब अल्लाह के हुक्म का इंसान मुती होता है तो ये इसको बोलते हैं सईद। जो औलाद जो है वो बाप की फरमादार हो उसको सईद बोलते हैं, क्योंकि वो बाप की नाफरमानी नहीं करती, और जो नाफरमान हो उसको शकी बोलते हैं, बदबख्त। चलिए जी, ये अल्लाह के रसूल ने जवाब दिया कि लब्बैक वसादिक, ये हम हज में कहते हैं, ये कलमे लब्बैक वसादिक भी कहते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक भी हैं, ये सारे कलमे जायज़ हैं। तो अब अल्लाह ने क्या जवाब दिया? अल्लाह ने जवाब दिया ला युबद्दलुल क़ौलु रदिया, मेरे पास बातें बदली नहीं जाती, मतलब मेरा एक फैसला ये पक्का है 5 का, लेकिन साथ ही बता दिया कमा फरस्तो अलैका फी उम्मुल किताब, ये जो है वो है जो उम्मुल किताब में लिखा हुआ है। उम्मुल किताब में ये लिखा हुआ है कि अल्लाह 50 नमाज़ें फ़र्ज करेंगे, फिर उसके बाद अल्लाह हल्का कर करके 5 बना देंगे, यानी जो कुछ होना होता है वो सारा लिखा होता है उम्मुल किताब, ये उम्मुल किताब में लिखा हुआ है। अब वहाँ ये है ही नहीं कि 5 से कम होंगी, तो कहा कि अब फैसला नहीं बदला जाएगा। इसीलिए कहते हैं तकदीर जो है वो तदबीर पर हावी होती है, तो तकदीर पर ईमान जो है, ये 6 जुज़े हैं ईमान की, उनमें से एक तकदीर पर ईमान है। अच्छा जी, अब ये है कि हर नेकी जो है वो 10 के बराबर है, तो ये जो हैं कहने को 5 हैं लेकिन ये हकीकत में 50 हैं, जो लोहे महफूज में लिखा हुआ है उसके मुताबिक। अच्छा, अब आप फिर मूसा की तरफ आए हैं, तो आप पूछते हैं मूसा कि अभी क्या करके आए हो, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ने हल्का ये काम किया है कि नमाजें 5 हैं लेकिन उस हैं 50 के बराबर। काला मूसा कद वल्लाह रावत तो बनी इसराइल अला अदना मिन ज़ालिका फतरकू हो, अल्लाह की कसम मैंने बनी इसराइल के लिए बड़ी कोशिश की है कि वो नमाज़ पढ़े, वो नहीं पढ़ते। अब देखिए ना, मूसा अलैहिस्सलाम का अपना मिजाज है, आपका अपना मिजाज है, आप दोबारा जाइए फिर युखफ़िफ़न कि अल्लाह इन 5 से भी कम कर दे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ऐ मूसा अब मुझे शर्म आती है, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया कि लोहे महफूज ने लोहे महफूज को तो नहीं बदल सकते। तो अच्छा जी, कद वल्लाह इस्तहया तो बिर रब्बी, यानी ये वल्लाह अल्लाह की कसम है, और कद जो है इस्तहया तो बर वारिद है कि यानी मुझे अल्लाह की कसम मुझे शर्म आ रही है अपने रब से जो मैं बार बार अपने रब की तरफ किया हूँ। तो अब जो है वो जिब्राइल कहते हैं कि वापसी पर जिब्राइल साथ थे ना, फाबित बिस्मिल्लाह, आप अल्लाह के नाम के साथ जो है वो नीचे उतरिए। अच्छा, ये भी बताऊं कि वैसे बैतुल मक़दस के बारे में रवायतें 2 किस्म की हैं। एक रवायत तो ये है कि आप पहले गए हैं, जाते हुए आपने बैतुल मक़दस में इमामत की है, लेकिन बाद रवायतों में यह है कि नहीं, ये वापसी पर हुई है। इसलिए कि अगर पहले इमामत हो जाती तो ये जितने आदम वगैरह, इदरीस,
हारून मूसा, फिर ये सारे तो वहीं मिल लेते, पहले आसमान पर मिलने की बात नहीं थी। इसलिए इब्ने हजर ने इसको तरजीह दी है कि ये जाते हुए वक्त वाक़ नहीं हुआ, आप वापसी पर भी बैतुल मक़दस से होकर आए हैं। अब ये तमाम के तमाम अंबिया जो वहाँ मौजूद थे ना आसमानों पर, वो सारे के सारे अल्लाह ने नीचे उतार दिए हैं। अब ये बताइए कि ये मौजज़ा नहीं है तो क्या है? तो मौजज़ाना जो हालत होती है ना वो और तरह की होती है, इसीलिए इब्ने हजर ने भी इसको तस्लीम किया है। और वो क्या है? वस्तैक़दा वहुवा फ़ी मस्जिद अल-हराम, आपको जो जब जाग खुली है तो आप मस्जिद हराम में थे। अब इसके दो तर्जमे करते हैं उलमा, एक ये करते हैं कि आप मेराज से वापस आकर सो गए, तो इसलिए जब आपने आँख खुली है तो इन मतलब यह है कि इतने थोड़ा यानी इतना लंबा काम, जन्नत और दोज़ख की सैर भी है वो हदीसों में, इतना लंबा काम, लेकिन यह है कि रात का बड़ा मुख्तसर सा हिस्सा जो है उसमें ये काम हो गया, ये सारे का सारा मौजज़ा है। अब ये बताइए कि एक इंसान अगर इंसानी ताकतों के साथ हो तो इंसानी ताकतों के साथ ये काम कर सकता है वो? इसलिए जो उलमा है ना, इमाम बुखारी वगैरह, वो कहते हैं कि असल में ये सारा जब मौजज़ा होता है तो वो इंसानी ताकत नहीं होती। तो मौजज़ा की हालत में ख्वाब में अल्लाह के रसूल देख सकते हैं, हालांकि ख्वाब में देखना मौजज़ा नहीं होता। तो जो मौजज़ा की हालत होती है ना, उस हालत में अगर काम हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन ये उनकी दलील है। मैं इसके बारे में जो है वो कुछ नहीं कहता, इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि कल को फतवे जो है वो माशाल्लाह यहाँ मुफ्ती आजम बैठे हुए हैं कि मेरे खिलाफ़ फतवे देने लगे। ये मुफ्ती साहब हैं जी हमारे माशाल्लाह। इसलिए कि मैं जब अरजिशों की कोई बात करता हूँ ना, इनको बड़ी बुरी लगती है। और मैं आपको बताऊँ कि मुझे इसी वजह से इनको भी अरजिश लोग मानते हैं, हालाँकि ये ख़ानदानी अरजिश है। मुझे खैर इतने बात से तो मैंने नहीं सुनी ये बात, लेकिन वैसे आपको बताऊं कि इसके बारे में जो अंदाज़ इख्तियार किया है ना शागिर्दों ने, इस पर जो शेख इब्ने बाज़ के शागिर्दों के शागिर्द हैं, और आपको मैं बता चुका हूं कि शेख इब्ने बाज़ से जो है वो मुझे ख्वाब आया कि शेख मैं ख्वाब सुनाई देता हूँ मेरे ख्याल में, चलिए ये भी आपके लिए है। मैं ऐसा हुआ कि एक बहुत बड़ा इकट्ठ है, उसके मुंतज़िम आला शेख इब्ने बाज़ है, ये मैंने सऊदी अरब जाने से पहले ख्वाब देखा। शेख इब्ने बाज़ वहाँ मौजूद हैं, तो अच्छा मैं शेख इब्ने बाज़ आया, मेरे उस्ताद भी थे, प्यार भी करते थे, बल्कि यूनिवर्सिटी का तसव्वुर ही उनका है। उन्होंने मुझे इसके कागजात टाइप करा के तैयार करके दिए थे सारे। तो शेख इब्ने बाज़ जो है वो मैं जब उनके पास गया तो मुझे कहते हैं कि मैं जब मिला, हम आमतौर पर बोसा दिया करते थे अरबों के यहाँ यही, तो मैंने बोसे दिए उनको। मुझे कहते हैं कि देखो, मेरा नाम लेकर मुझे कहते हैं कि एक बात सुन लो, मैंने इसलिए नाम नहीं दिया कि ख्वाब के अंदर कोई बात गलत नहीं होनी चाहिए, ख्वाब भी इसी तरह बयान करनी चाहिए जैसे हदीस होती है एहतियात। तो मुझे कहते हैं कि आज मैंने ना तो किसी का इस्तकबाल करना है और ना मैंने तकरीर करनी है, तुमने इस्तकबाल करना है मेहमान खुसूसी का भी, और यह है कि लेकिन लफ्ज़ उन्होंने मेहमान खुसूसी नहीं बोला, सारों का इस्तकबाल भी तुमने करना है और मेरी जगह तकरीर भी तुमने करनी है। जब बताइए कि एक अदना आदमी कितना खुश होगा शेख इब्ने बाज़ जैसी शख्सियत हो। तो मैं जब ये बात हुई तो मैं बड़े खुश हुआ। अच्छा, सूरत हाल ये है कि जो ख़्वाब था उसके अंदर इतना बड़ा हाल था जैसे कोई पूरा बैतुल्लाह हो, बड़े बड़े उलमा, दुनिया भर के उलमा वहाँ मौजूद थे। शेख इब्ने बाज़ जो आखिर जो सबसे अगली लाइन है ना, उसके दाईं तरफ बैठे हुए हैं और मैं उसी आखिरी जो लाइन है उसके इधर बैठा हुआ हूँ, बाईं तरफ आखिर में। मेहमान खुसूसी का इंतज़ार हो रहा है, लेकिन मुझे नहीं पता मेहमान खुसूसी कौन है, वो बाद में इल्म हुआ कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उस मजलिस के मेहमान खुसूसी, लेकिन इंतज़ार हो रहा था। शेख इब्ने बाज़ ने मुझे कहा था इस्तकबाल तुमने करना है। अच्छा, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं ये बहुत बड़ा एजाज़ समझता हूँ कि इस्तकबाल मैं करूँ और शेख इब्ने बाज़ की तरफ से करूँ। खैर ये, लेकिन वाकया यूँ हुआ कि मैं वहाँ बैठा हुआ था तो मोहम्मद हसन अभी आ नहीं रहे, ये मेरी ताबीर है, मैंने थोड़ी सी आगे पीछे की है, तो उनका इंतज़ार था, वो अभी आए नहीं। तो मेरा ख्याल हुआ कि शेख इब्ने बाज़ एक चूँकि वो तो इस बात आज से मेरे ख्याल में तकरीबन 21 साल पहले फौत हो चुके, 22 साल पहले फौत हो चुके हैं,
तो मैंने कहा कि इतने अरसे के बाद मुलाकात हो रही है तो मैं कम अज़ कम उनसे बगल की हूँ, मेरी तसल्ली नहीं हुई। तो मैं उठा हूँ वहाँ से, उठ के तो उनके पास गया हूँ, उनसे बगल गिर होने लगी। मैंने कहा शेख हम पाकिस्तानी जो है बगल मुआनखा करते हैं, मैं आपसे मुआनखा जाता हूँ। ये अल्फाज देखिए ये मुझे याद नहीं है, मकसद मेरा यही था कि मैं आपसे मुआनखा करना चाहता हूँ, मुझे डर है कि कहीं कोई हदीस ये ख्वाब के अंदर कोई ऐसा लफ्ज़ ना आ जाए जो वहाँ मैंने ना बोला हो, मफहूम यही है। उन्हें कहा कर लो। मैंने जब उनसे मुआनखा किया तो आप बैठे हुए हैं ना, तो मैंने मुआनखा करते हुए इधर आपका जो बायां कंधा है ना वहाँ मैंने सर रखा है मुआनखा मेरा। जब मैंने वहाँ सर रखा है तो मैं देखता क्या हूँ कि शेख इब्ने बाज की गर्दन से जो है वो शहद निकलने लग गया। जब शहद निकलने लग गया तो मैंने शहद चाटना शुरू कर दिया। अब मैं शहद चाट रहा हूँ और निकली आ रहा है। अब मैंने जब ये देखा कि शहद और निकलता आ रहा है तो मुझे ख्याल हुआ, ऐसे दिल में ख्याल आया, असल में अल्लाह ने मुझे बताना था ना, ख्याल ये आया कि पता नहीं शेख इब्ने बाज़ इसको पसंद करते हैं कि नहीं कि मैं उनकी गर्दन का शहद चाट रहा हूँ। ये मेरे साथ शेख अल्बानी के साथ वाक़ हो चुका है, लेकिन मैं उसको छोड़ता हूँ। तो मैंने जब ये जो है वो मेरे दो ऐसे उस्ताद हैं, मैं फ़ख्र नहीं करता, अल्लाह के रसूल ने फ़ख्र से मना किया है, लेकिन मैं अपना एजाज़ समझता हूँ, शर्फ समझता हूँ कि वो मेरे साथ मोहब्बत करते थे। शेख इब्ने बाज़ अब देखिए ना, पूरे उलमा को छोड़कर मुझे अपना नायब बनाया है इस्तकबाल के लिए और इस्तकबालिया के लिए। अब सूरत हाल ये है कि मैं जब गर्दन उठाई मैंने देखने के लिए कि शेख इब्ने बाज़ बुरा तो नहीं कहीं मना रहे, उनकी अपनी कैफियत क्या है, मैं शायद चाट रहा हूँ, तो मैंने देखा वो शेख इब्ने बाज़ आएगी। वो असल में जो मेहमान खुसूसी मोहम्मद मुस्तफ़ा थे वो थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा ये ख्वाब जो है मैंने बयान कर दिया वहाँ जो हैत कबार उलमा होती है सऊदी अरब की। मैं रियाद में गया तो बड़े बड़े उलमा वहाँ मौजूद थे 20 के करीब, उनमें जो सबसे बड़े थे हैत कबार उलमा के अंदर एक आला दर्जे के आलिम दीन, मैंने उनके सामने बयान कर दिया। कहते हैं आपका ख्वाब तो वाज़े है, असल में बात है शेख इब्ने बाज़ ने जो आपसे ये कहा है ना कि आज उन्होंने इस्तकबाल नहीं करना, उन्होंने जो है वो तकरीर नहीं करनी, उसकी वजह से ये है कि वो दुनिया में नहीं है, वो कब्र में है। उन्होंने आपको नायब बनाया है कि तुम जो हो मेरी नियाबत करो। हकीकत यह है कि मैंने ये जो पढ़ाना शुरू किया ना, मैं ये समझता हूँ कि मैं शेख इब्ने बाज़ का शागिर्द होने के नाते शेख इब्ने बाज़ की तौहीद बयान कर रहा हूँ। मैंने इसलिए आपकी बात का जवाब दिया है कि आप कहते हैं शेख इब्ने बाज़ क्या कहते थे मुझे नहीं याद, लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि ये मैं शेख इब्ने बाज़ वो आदमी है जिसको शेख इब्ने बाज़ ने कहा है कि तुमने इस्तकबाल करना है और तुमने जो है वो इस्तकबालिया देना है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ चलिए अल्लाह कबूल करे आपकी बात, वो तो मेरी ख्वाहिश है। मैंने आपको ख्वाब और भी हैं लेकिन मेरे ख्याल में टाइम ज़्यादा हो रहा है, आज इतनी बातें रहने देते हैं। आपने वैसे कुछ सवाल करना तो कर लें, इसलिए कि माशाल्लाह ये मौजूद हैं, हाजी साहब भी सुन लेंगे माशाल्लाह। हाजी साहब बड़े इल्म के शौकीन हैं और बड़े ज़हीन लोगों में शामिल होते हैं माशाल्लाह। ये बुखारी का आखिरी हिस्सा जी किताबु तौहीद, अच्छा इसकी शरह आज तक जो जिन लोगों ने भी किया नाकाम रहे हैं। और एक आदमी जो है वो मैं बता देता हूँ, एक बहुत बड़े आलिम थे जो रहमानिया एक बहुत बड़ी दरसगाह थी हमारी दिल्ली में, उसके करते धरते मुमतहिन और मेरे वालिद और मेरे पाया थे रहमानिया की। ये जब से बनी है 1947 तक ये कैम रही है, मैंने उसके नाम पर असल में रहमानिया रखा था यहाँ, लेकिन मैंने उस वक्त ये सोचा था कि रहमानिया नाम रखता हूँ सिर्फ सेकेंडरी स्टेज का, और जो अगली स्टेज है उसके लिए मैंने फिर नाम रखा था जामिया। तो दोनों का पहला मैंने इक्विलेशन करवाई थी शेख इब्ने बाज़ से कि इससे में से लड़के जो जाएंगे वो ज़्यादा से ज़्यादा दाखिल होंगे। एक साल शेख इब्ने बाज़ ने 58 तालिबे इल्म मेरे दाखिल किए थे, शेख इब्ने बाज़ जब मौजूद थे यूनिवर्सिटी में दाखिल करवाए थे। तो मैं आपको जो है वो बताना मैं चाहता हूँ कि हाँ उस रहमानिया
शेख फारिग थे और वो मक्का मुकरमा में रابطہ عالم اسلامی میں ملازم تھے, بہت بڑے عالم تھے, شیخ الحدیث تھے. ان کا نام تھا ابو الاشبال صغیر احمد بہاری, بڑی مشہور شخصیت ہے. انہوں نے, میں جب بھی جاتا مجھے کہتے کاش کہ کتاب التوحید کی شرح کر دو, شرح کرا دو. مجھے وہ سمجھتے تھے یہ بہت ذہین آدمی ہے, باقی تو خیر اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے, شیطانت کیا چیز ہوتی ہے. تو میں نے انہیں کہا جی بات یہ ہے کہ میں بہت زیادہ مصروف ہوتا ہوں, یہ آج سے بہت سال پہلے, کئی سال پہلے کی بات ہے. تو میرے ایک استاد ہیں, وہ فیصل آباد میں میرے ایک استاد تھے, ان کا نام تھا مولانا محمد عبدو ہوں الفلاح, جنہوں نے یہ مفردات القرآن جو ہے نا راضی کی راغب کی اس کا ترجمہ کیا ہوا ہے, اور انہوں نے ویسے کتابیں بھی کئی لکھی ہیں. ہاں یہ اشرف الاواشی ان کا ہے, اشرف, اور سب سے بہترین جو اس وقت بھی ہے وہ اشرف الاواشی ہے, اس کا کوئی مقابلہ نہیں کرتا. لیکن دوسرے لوگ تجارت کر رہے ہیں, اس کو کوئی نہیں چھاپتا. انہوں نے مجھے کہا تھا کاش کہ اس کو چھپا دو سعودی عرب سے. تو میں نے ابو الاشبال کہا کہ تنخواہ میں دیا کروں گا, آپ ان کو بلا لیں اور ان کو کتابیں دے دیں. میں نے ان کو بلایا, بیچارے ویسے عمر بھی ان کی کافی تھی, اور آپ بتاؤ میں حیران ہوں, ان کا بلڈ پریشر 400 ہوتا تھا, بلڈ پریشر, شوگر ان کی ہوتی تھی 500, علاج نہیں کرتے تھے, لیکن دبلے پتلے تھے, پتہ نہیں کیسے کام کرتے تھے. اس حالت میں انہوں نے کام کیا اس کی شرح پر. میں نے واسطہ جو ان کی خدمت کر سکتے تھے, میں نے ایک استاد جو بی بی سمیت وہاں رہتے تھے, میں نے کہا ان کا ایک ایک کھانا کھونا تو میں نے تیار کرنا ہے. تو چھپے مقصد ہی میں آپ کو بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اس کی شرح کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ بیچارے رمضان آ گیا, کہنے لگے میں نے رمضان جو ہے وہ گھر میں گزارنا ہے, میں یہاں نہیں گزار سکتا. میں نے سوچا بیمار بہت زیادہ ہیں, اتنا بلڈ پریشر آپ میرے خیال میں جانتے ہیں, شوگر بھی اور بلڈ پریشر بھی. تو پھر وہ چلے گئے, اللہ کی قدرت, میں نے کتابیں ساری وہاں دے دی. میں نے کہا آپ رمضان میں بھی کام کرتے رہیے, پھر وہ واپس نہیں آئے, اللہ کی بات چلے گئے. تو میں آپ کو بتایا کہ میں اپنی یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ میں اس کی شرح کروں, لیکن میں نے اپنے ساتھ ملایا ہے تو نا, میں اب بوڑھا بھی ہوں, بیمار بھی ہوں. تو بیٹوں میں تو میرا ویسے ذہن یہ تھا کہ یہ جو شیطان ہے میں اس کو جو ہے وہ کہوں, نہیں میں نے نام نہیں دیا, نہیں نہیں میں نے نام پتہ کیوں نہیں دیا, کہ یہ باقاعدہ ریکارڈ ہو رہا ہے اور دنیا سن رہی ہے. میرا خیال یہ تھا کہ یہ کرے, لیکن اس کا علم بہت کچا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا علم اگر پختہ ہوتا نا, اس نے پڑھا نہیں ہے, اس نے ہمیشہ کلاسوں سے گہرا دے رہا ہے, اور چونکہ کوئی اس سے پوچھتا نہیں تھا, بس ارے بند کر دیں آپ, میرا خیال بند کر دیں, اس کو بند کر دیں. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ اس کو پہلی سزا مل رہی. اچھا آپ دیکھیے حمدہ اس سے کتنا چھوٹا ہے, حمدہ کی لوگ تقریر سنتے ہیں, اس کو تقریر نہیں کرنے آتی.